तो बचपन से सुनते आ रहे हैं बड़ी मकबूल है सबने सुनी हुई मगर जब मैंने एम ए पंजाबी का इम्तिहान देना था तो बतौर सिलेबस कुलियात बुल्ली शाह को पढ़ा अबियात बाहू सबलूक पीर बादशाह शाह हुसैन खाजा फलीकबूल शाह का दुल हुसैन ये तमाम सूफिया की जब तो शायरी पढ़ी तो वो जब बतौर इम्तहान बतौर सवाल जब जो बात सामने आई यूनिवर्सिटी के सिलेबस में अमेर की डिग्री लेने के लिए नहीं मैं जाना जोगी के नाली मुद्रा पा के इसकी वजाहत करें अब अगर आप नहीं वजाहत करेंगे तो फेल हो जाएंगे डिग्री नहीं मिलेगी यूनिवर्सिटी की तरफ से कि मैं आपको बातें बताने लगा हूं कवाली सुन ली अच्छी बात है सब चले जाएंगे को। पगाया। मैंने आपको जाने नहीं देना ये इस दरबार का तरीका है सुनाई नहीं जाती बल्कि समझाई भी जाती है ये क्या बात हुई पैसे उड़ाए तो आप अपने घर को आप अपने घर को तो लिया क्या और दिया क्या कवाली में से कवाली कॉले

अलमारूल था बाबा अब अब्दुल्ला नाम है ना तो बुल्ला बुल्ला मशहूर हो गया आले नबी अली, खून रसूल हैं, उनके घर में दीन है शरीयत है ठीक है ना इसके अंदर एक शेर आया है अच्छा वो है घड़ियाल देव निकाल मेरा पिया कर तो हाल नहीं मेरा पिया कर आया घड़ी घड़ी घड़ियाल बजावे रैन बसंती पिया घटावे मेरे दिल दी बात ना पावे अब तो चार सूटों घड़ियाल नहीं मेरा पिया घर आया अनहद बात जा बगे जहाना उतना बसुगड़ा साल तराना बोल गया वो नमाज दुकाना उन विचरण हो गया तो मेरा पिया घर अब ये वो बातें हैं जो तो दरअसल रूहानियत में सिखाई जाती है वाह जाती है वाह वाह अब रंगीया बड़ा कह टाइम मिले तो दरअसल रूहानियत में आया था अब उसको साल साल हो गए उसके अंदर सैकड़ों दरूस हुए सैकड़ों की हुए जिन्होंने वो क्लासेस ली है उनको सब कुछ पता है जो नहीं आते तो उनको भी नहीं पता तो उसके लिए टाइम देना पड़ेगा टाइम नहीं देंगे तो फिर आपको रट की सरदगी मिलती एक कागज का टुकड़ा लेने के लिए बीस साल लगती है जिसको एम ए की डिग्री कहती है तो अभी आपने कहा वो शेर है नहीं, मैं ऐसे जोगी ना जोगी आगे क्या था जी नाम है इसका

तहरीर करनी पड़ेगी कि सारे मुसलमान जोगी हैं बात समझ आ गई अगर ये नहीं तो फिर उनको भी जोगी ना तो एक जगह हम ऐसे में थे कि पांच दस हजार का मजमा था ना हमारा किताब था सदारत थी उनके पाकिस्तान बड़े बड़े नाम खाए हुए ग्राम थे वहां एक नाथ खा ने कहा दम मस्त कल अंदर अली अली दम मस्त अंदर अली अली अली

लफानिया है देखा देखी का माशरा है हकीकत शनाज कोई नहीं बताने वाला कोई नहीं अभी तो निज़ाम कोई नहीं हमें कल्चर ही ऐसा मिला ये सोसाइटी जैसी है ना किसी को समझाया जाता है और ना समय दिया जाता है देशन, देशन। तो अगर हम ये कहें कि नाम है उसका कमली वाला और जो कि ना समझ लोगों को उसका नाम कमली वाला अहमद नाम रखाया नाम रखाया जी जी ये जोगी जोगी मुतवाला हद हद अहमद नाम रखाया ये जोगी जोगी मुतवाला हद हद के अंदर लाने वाला नाम है इसका ना। कमली वाला आज वो अहमद नाम तो आया किस ना पाया किसे ना पाया इसका पाया वो किसे ना पाया पहली पंचवर आज वो अहमद नाम तराया तराया अना अहमदुन बिलामीन हदीसे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुहाना मैं अहमद

तो फिर मैंने कहा ठीक है अगर दस रूहानियत में वो बातें हमने नहीं बतानी तो फिर किसने बतानी फिर यहाँ खोल खोल के बताते हैं वो हदीसे हैं वो कुरानी आयते हैं जलालुद्दीन की वसूली की बातें जिसको फारसी में कुरान कहा जाता है हस्त कुरान जुबान है तो जोगी किसको कह रहे हैं अहदो अहमद नाम बताया बताया तो ये जो कई लोग ही मतवाला हाथ में इल्ला लादी माला ये नाम है उसका हमने वाला मैं ऐसे लोग ही वो होर ना जोग होर ना जोगी किस लोग किस लोग अल्लाह दिया नहीं बात आपने कही है कमली वाले नाम है उसका कमली वाला वो तो जोगी अगर उसके जोगी हैं तो फिर कहोगे सारे मुसलमान जोगी हैं <laughs> तो लोगी नहीं है सिर्फ सच्चा मुसलमान ही नहीं है बेईमान और मुनाफिक है सुभान अल्लाह ठीक है बस ये वो नुक्ता था वो फिगर थी इसके ऊपर गौर और फिगर कीजिएगा घरों में जाकर तन्हाई में बैठकर नहीं ये जोगी नहीं कोई रूप है रावला हाथ में च जोगी का इस रूप हां हाँ, पेश जोगी का इस रूप भगवान सच्चे अखंड कसम कुरान है जो कि मेरा दीन ईमान है सच आखा मेरा सच आखा मैं कसम कुरान है कसम कुरान है कुरान ने मजीद की कसम खा के कहा है किसने किसने बाबा बुल्ले शाह ने औलादे नबी और औलादे अली है रसूल पाक का खून है उनके अंदर वो ये बात कह रहे हैं सच आखा मैं कसम कुरान है कसम कुरान है कुरान ने मजीद की मुझे कसम है जो कि मेरा दीन ईमान जो कि इस जोगी में नुकीता रोगी रुकी। इस जोगी में नुकीता रोगी रुकी। नहीं मैं होने से जोगी नहीं मैं ऐसे जोगी हूँ हो ना जोगी उन्होंने बनाया तुम्हारा ईमान मुकम्मल नहीं हो सकता साबा के सामने जब तक हर से ज्यादा मेरे साथ मोहब्बत ना हो जाए वहीं से बात शुरू करें हाँ